Good morning students, today I will teach you English 2 lesson number 15, the use of will, shall. So, when we use will or shall, so when we talk something about future, we use will or shall. And we use shall with first person, I and we, and we use will with second person and third person. So, let's read this chapter. When we talk about something in the future, we use will or shall with be one. जब हम future में कुछ बात करते हैं, future में क्या हम करने वाले हैं, तब हम will और shall का use करते हैं, और जब हम will और shall का use करेंगे, तब उसके साथ हम be one का form रखेंगे। जैसे कि मैं कल अहमदाबाद जाऊंगी, so I shall go अहमदाबाद tomorrow. Got it? First, I shall go by train. मैं ट्रेन से जाऊंगी. He will do his homework. वो उसका homework करेगा. They will come here tomorrow. वे यहाँ कल यहाँ आएंगे. Not. We can use shall with I and we. Children, please keep in mind that. Won't come here tomorrow.
सब्जेक्ट, जब हमें क्वेश्चन बनाना हो तो हम सब्जेक्ट के पहले शेल और विल रखेंगे और सब्जेक्ट के बाद में वी वन फॉर्म रखेंगे। लाइक दिस फॉर शेल वी गो बाय ट्रेन, सी स्टूडेंट वी पुट हियर शेल बिफोर द सब्जेक्ट एंड वी पुट वी वन आफ्टर द सब्जेक्ट। सेकेंड विल ही डू हिज होमवर्क द सेम वे, विल इज putting before the subject and we want is put after the subject. Third, will they come here tomorrow? Okay. For a negative question, not comes after will said or before we want. अगर हमें negative का भी question बनाना हो, तो not कहाँ आएगा? Will said के बाद में और we want के पहले। हमें क्वेश्चन का नेगेटिव बनाना है तो विल सेल के बाद में नॉट आएगा और सब्जेक्ट के पहले। देखो यहाँ पे दिया हुआ है शैल बी गो बाय ट्रेन, सो शैल बी नॉट गो बाय ट्रेन। देखिए यहाँ पे हमने शैल बी नॉट गो बाय ट्रेन, हमने सब्जेक्ट के बाद में नो और बी वन के पहले नॉट रखा है। Shall not we go by train, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे कि shall not बाद में subject and then verb, shall not we go by train and shall not, shan't is the short form of shall not, ऐसे भी लिख सकते हैं, shan't we go by train and is equal to won't we go by train, ये भी won't be हम लिख सकते हैं। Second, will he do his homework? So, will he not do his homework? ऐसे भी लिख सकते हैं। इसे हम ये चार तरीके से हम क्वेश्चन बना सकते हैं। बाद में will not he do his homework? And then won't he do his homework? Now it is exercise time. First, complete the second sentence in each pair. देखो first is given, today is Monday, tomorrow will be Tuesday. She is 11 now. So क्या आएगा? Next year दिया हुआ है, she will be 11. Keep in mind students, next year C will be 11. अगले साल वो 11 की होगी। Third, today is the 13th of April. So tomorrow will be the 13th of April. Fourth, this month is January. The next month will be February. Today is Sunday. The day after tomorrow will be Sunday. Second, rewrite each sentence as a question and a negative. ये हमें सेंटेंस को क्वेश्चन में लिखना है और नेगेटिव में भी लिखना है। जैसे कि यहाँ पे पहला दिया हुआ है, फर्स्ट आई शैल वेयर दिस कैप, मैं ये कैप पहनूंगा, उसको हमने क्वेश्चन में कैसे कन्वर्ट किया है, शैल आई वेयर दिस कैप, सो इट्स नेगेटिव में कैसे कन्वर्ट किया, आई शैल नॉट वेयर दिस कैप। एंड हमें ये हम कैसे भी लिख सकते हैं, आई शांट वेयर दिस कैप और आई वॉन्ट वेयर दिस कैप, ये भी लिख सकते हैं। सेकंड, सी विल बी हैप्पी हियर, विल सी बी हैप्पी हियर, दिस इज क्वेश्चन एंड सी विल नॉट बी हैप्पी हियर, दिस वन इज नेगेटिव फॉर्म। थर्ड, संडे विल बी अ हॉलीडे, तो हमें क्वेश्चन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, विल संडे बी अ हॉलीडे एंड उसका नेगेटिव कैसे सेंटेंस बनाएंगे,
a holiday. For they will eat in the class. So उसे question में convert करके will they eat in the class? And उसका negative sentence क्या होगा? They will not eat in the class. फिर we shall swim in the river. So उसका question में कैसे बनाएंगे? Will they shall we swim in the river? और उसका negative we shall not swim in the river. So आपको 6, 7 और 8 खुद को करने हैं. Third, we write each as negative question in three ways as shown. A, ये इसको shall I get my share? तो इसका आंसर shall I not get my share? और उसका shall not three तरीके इसका question बनाना है. Shall not I get my share? और shall not का short form shan't I get my share? और उसको ऐसे भी लिख सकते हैं. So second, shall we get this book? तो उसका हम कैसे question में convert करेंगे? Shall we not get this book? और second तरीके से shall not we get this book? और third तरीके से shan't we get this book? Mind it. Third, will she finish her work? So will she not finish his work? And दूसरे तरीके से will not she finish her work? और तीसरे तरीके से won't she finish her work? Won't is short form of will not. Fourth, will you like some coffee? So will you not like some coffee? और second way will not you like some coffee? और third way won't you like some coffee? Now fifth question, will they swim in the river? क्या वो नदी में तैरेंगे? So हम इसे कैसे लिखेंगे? Will they not swim in the river? दूसरे तरीके से will not they swim in the river? And तीसरे तरीके से won't they swim in the river? So children, 6, 7 और 8 आप खुद कर सकते हैं. Now exercise number 4. Read how Tina makes tea. Then rewrite each sentence using will plus V1. यहाँ पे जो टीना है वो टी बना रही है और वो हमें ये सब सेंटेंस विल के साथ V1 रख के फिर से सेंटेंस लिखने हैं. जैसे कि पहला दिया गया हुआ है, टीना गोज इनटू द किचन. सो टीना विल गो इनटू द किचन. देखिए हमें विल यूज करना है उसके साथ V1, जैसे कि गोज का V1 गो हुआ. सो टीना विल गो इनटू द किचन. सेकंड, सी फिल्स द केटल विद वाटर. ओके, सो आंसर इज सी विल फिल्स द फिल FILL. सी विल फिल द केटल विद वाटर. थर्ड, सी पुट्स द केटल ऑन द गैस स्टोव. फिर उसने क्या किया, केटल को गैस स्टोव के ऊपर रखा. तो हम क्या लिखेंगे? सी विल पुट द केटल ऑन द गैस स्टोव. फॉर सी टर्न्स द गैस ऑन. बाद में उसने क्या किया, उसने गैस चालू किया. तो हम क्या लिखेंगे? सी विल टर्न, TURN. सी विल टर्न द गैस ऑन. देन फिफ्थ, सी स्ट्राइक्स अ मैच. फिर उसने मैच बॉक्स चलाया, मैच चलाया. तो क्या लिखेंगे? सी विल स्ट्राइक, नॉट स्ट्राइक्स. सी विल स्ट्राइक अ मैच. फिर उसने तीली चलाई. सिक्स, सी लाइट्स अ गैस. तो हम क्या लिखेंगे? सी विल लाइट द गैस. फिर उसने गैस चलाया तीली से. सेवन, द वाटर बिगिन टू बॉइल. तो हम क्या लिखेंगे? द वाटर विल बिगिन टू बॉइल. BEGIN, B1 फॉर्म. द वाटर बिगिन टू बॉइल. फिर पानी उबलने लगा.
क्या लिखेंगे? सी वी पुट सम पीसेस इनटू द कैटल. 9 सी एड्स सुगर एंड मिल्क आल्सो. फिर उसने चाय की पत्ती डालने के बाद उसने चीनी और दूध भी डाला. तो सी विल एड सुगर एंड मिल्क आल्सो. नाउ द टी इज रेडी. अभी चाय तैयार है. तो हम क्या लिखेंगे? नाउ द टी विल बी रेडी. कैन पॉइंट स्टूडेंट. ओके सेकंड एक्सरसाइज 5. राइट सम सेंटेंस ऑन व्हाट यू विल डू टुमारो. आई सेड यहाँ पे हम कल क्या करने वाले हैं उसके बारे में आपको जो भी लिखना है वो आप लिख सकते हो. जैसे कि थोड़ा थोड़ा मैं बता देती हूँ. आई सेड गेट अप एट 7. आई सेड मैं 7 बजे उठूंगी. देन आई सेड टेक माय ब्रेकफास्ट. देन आई सेड पॉलिश माय शूज. देन आई